तो दोस्तों बात करते हैं हम बाइक के पिछले शॉकरों पर। तो जैसे कि दोस्तों हमारी बाइक के पिछले शॉकर होते हैं ना, अगर कई बार पीछे से 2 या 3 बंदे बैठ जाएं तो बाइक पूरी कई बार तो दब जाती है, या फिर शॉकरों में ऐसी प्रॉब्लम होती है दोस्तों, जब भी कोई खड्डा आता है तो बाइक पीछे से ऐसे उछल जाती है जब भी बाइक खड्डे में लगती है। तो दोस्तों जब हम सोचते हैं कि जो ये बाइक के शॉकर हम इनको रिपेयर करवाएं तो क्या ये सही हो जाएंगे, तो आपको दोस्तों आज मैं इसी के बारे में बताऊंगा कि अगर आप इनको रिपेयर करवाते हो तो इनकी कितनी लाइफ होगी, कितने टाइम तक ये टिकेंगे। और अगर आपको ये नवे लेने हैं तो मैं आपको नवे के बारे में भी बताऊंगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों क्या होता है, जब ये बाइक के शॉकर ख़राब हो जाते हैं ना पिछले, तो हम इनको दोस्तों भरवाने के लिए जाते हैं मैकेनिक के पास, तो इनको वो भर देता है इनके सील साल पाके, और कई बार यहाँ पे नीचे भी दोस्तों सील डाल देता है। तो मैं बताऊंगा दोस्तों, अगर आप इनको भरवाते हो ना तो दोस्तों इनको भरवाओगे तो ये ज़्यादा देर तक नहीं चलेंगे। भरवाने के बाद भी बाइक के इन शॉकर में दोस्तों दिक्कत रहती है, ये प्रॉपर सही नहीं होते। तो मैं तो आपसे दोस्तों यही कहूँगा कि अगर आपके शॉकर भी बाइक के ख़राब हो चुके हैं ना तो आप नवे शॉकर ही ले लो, इनको रिपेयर मत करवाओ, क्योंकि 200-250 के तो आपके ये शॉकर कट जाएंगे। और अगर आप नवे शॉकर लेते हो तो ये शॉकर दोस्तों स्प्लेंडर बाइक के हैं, नवे शॉकर लोगे तो आपको 1400-1500 रुपए के नवे शॉकर मिल जाएंगे। तो आप नवे शॉकर ही ले लेना, आप इन पुराने शॉकरों को दोस्तों रिपेयर मत करवाना। अगर इनको रिपेयर करवाते हो तो बार बार आपके शॉकरों में दिक्कत आती रहेगी। बस यही छोटी ही जानकारी देनी थी। आपकी कोई सी भी बाइक हो, आप पिछले शॉकर को रिपेयर मत करवाओ, तो नवे ही ले लो, उसमें ठीक रहेगा, आपके पैसे भी बच जाएंगे बार बार शॉकर भरवाने से। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। आपको हमारे इस चैनल पर ऐसी जानकारी के लिए सभी वीडियो मिल जाएंगी बाइक की, आप जाकर देख सकते हो। तो बाय बाय, टाटा।